अरे भाई, इतनी गर्मी। लग रहा है सूरज बोल रहा हो आज सबको पका देता हूँ। इतनी ज्यादा गर्मी है भाई। दिन भर फैन के नीचे बैठे रहो फिर भी बॉडी बोलती है भाई। और ठंडी हवा भेजो। गांव हो या सिटी, सबका सेम हाल है। कोई चापकल पे नहा रहा, कोई कूलर के सामने चिपका पड़ा है। पर मजाक अलग, असली रीजन है क्लाइमेट चेंज। ज्यादा पोल्यूशन और काम पेड़ की वजह से धरती और गर्म होती जा रही है। तो भाई पेड़ बचाओ, वरना फ्यूचर में गर्मी हम सबको रोस्ट कर देगी। हमें अभी से ही सावधान रहना होगा।